क्या आप जानते हैं, पेड़ सिर्फ ऑक्सीजन ही नहीं देते, बल्कि एक दूसरे की मदद भी करते हैं। जंगल में पेड़ अपनी जड़ों के जरिए एक दूसरे से जुड़े होते हैं। अगर कोई पेड़ बीमार या कमजोर हो जाए, तो आसपास के पेड़ उसे पोषण भेजते हैं। वैज्ञानिक इस प्राकृतिक नेटवर्क को वुड वाइड वेब कहते हैं। यानी जंगल सिर्फ पेड़ों का समूह नहीं, बल्कि एक जीवित परिवार है। ऐसे और रोचक फैक्ट्स के लिए वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।